दस केड़ा शा रख सांभ चढ़ता मिलन ते डुल दी करीम बल्ली। गाइस ऐसे शक्ल बना के रील्स पे कौन वीडियो बनाते हैं यार, मुझे कोई बताओ। मुझे और ये वीडियो नहीं देखना है, आप लोग ही देखो। और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन प्रेस कर देना। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलता हो। थैंक यू।